ये बच्चे देसी ट्रैक्टर 7.5 हाथ पावर। और देखिए अब ये देसी जुगाड़ कैसी लगी, बढ़िया चलता जा रहा है। देखो टाइमिंग आगे बोरी धरी है, देखो बच्चा द टेक्नोलॉजी। चलो यार और ट्रैक्टर बच्चा देख, एक नंबर बना है यार। देसी जुगाड़, देसी बकरनी लौटाने के लिए बहुत जोरदार ट्रैक्टर। तो अच्छी घर बना रहा है जोरदार। क्या टेक्नोलॉजी काम कर रही है, छोटे बच्चों जैसे ट्रैक्टर बकर से अच्छो है। यस जरा